हाय, मैं तो सब्जी और उत्तराखंड से और एक बार फिर न्यू वीडियो के साथ आए हो। आप लोग सब ठीक हो? मैं भी यहाँ पर ठीक हूँ। और ये देखिए सिटौले होते हैं जो उन्होंने खा दिया है। इनकी खोपड़ी काफ़ी बुरी तरह खा रखी है और इन्हें भाई ने हमें गिफ्ट करे हैं। इनकी आंखें तो फूट चुकी हैं। अब देखते हैं, देखो दोनों आंखें क्या ट्रीटमेंट होता है इनका, इनकी। और ये देखिए पूरा इनका सिस्टम सिस्टम इंस्ट्रूमेंट सब हो चुका है तैयार। और देखिए आज ले जा रहे हैं, ये हमारे सुभाष भाई जो कि काफ़ी बड़े उस्ताद हैं।